गीज़र को आप जब भी ऑन करते हैं साथ करंट भी ऑन ही रहता है, वो टिक टिक करता रहता है, करंट ऑफ नहीं होता। 30 सेकंड बाद 1 मिनट बाद जब गीज़र अचानक से ऑफ हो जाता है फिर करंट बंद होता है। गीज़र प्रॉपर तरीके से ऑन भी नहीं रहता और करंट जो है उसका वो ऑन रहता है। अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो बहुत इजी से सॉल्व कर सकते हैं, कोई एशिया नहीं डालनी पड़ेगी। बाकी रिपेयरिंग एंड स्टैंडिंग गीज़र की मैंने अलग से दी हुई है। अगर कोई और मसला है, कोई और प्रॉब्लम है तो वो आप सॉल्व कर सकते हैं चैनल का विज़िट करके। आपने किट वगैरह तब्दील की होगी या 3 वायर आपने उतार दी होंगी सर्विस करते वक्त, वो आपसे अच्छे तरीके से नहीं लगी, क्योंकि 3 जो ब्लैक वायर होती हैं उनमें से 2 वायर में से करंट मिल रहा होता है गीज़र को। 1 वायर के अंदर सेंसर होता है। सेंसर वो होता है जो 3 पिन बर्नर के ऊपर लगी हुई हैं, 2 करंट दे रही हैं, 1 पिन लंबी होती है। जब गीज़र ऑन होता है, गैस ऑन होती है, वो गैस उस पिन को टेम्परेचर देती है, तो बैक रिवर्स जब टेम्परेचर जाता है तो फिर करंट ऑफ होता है, क्योंकि वो पिन बता देती है किट को कि गैस ऑन हो गई है, अब करंट ऑफ करना है। अगर वो पिन साइड पे हो या आपने वायर लूज़ रखी हो या तब्दील कर दी हो, उस तक टेम्परेचर ना पहुंच रहा हो, उस वक्त करंट ऑफ नहीं होता। इसलिए आपने वो डब्बी के ऊपर भी लिखा होता है HS या S के नाम से 3 वर्ड लिखे होते हैं 3 अलग अलग वायर के बैक साइड पे। जो 2 मिल रहे होंगे वो आपने एक साइड पे कर देने हैं, एक लंबी पिन के ऊपर लगा देना है। तो आपकी जो प्रॉब्लम होगी, जो गीज़र टिक टिक कर रहा होगा वो टिक टिक करना छोड़ देगा। जब भी गीज़र को आग लग जाएगी उसी वक्त करंट छोड़ देगा, और दोबारा जब आप गीज़र को ऑफ़ करके ऑन करेंगे तो सिर्फ आग लगाने के लिए गीज़र ऑन होगा, उसके बाद गीज़र ऑन नहीं रहेगा, सिर्फ गैस ऑन रहेगी। यही प्रॉब्लम है। अगर किट वगैरह आप तब्दील कर लेते हैं उस वक्त भी मिस्टेक हो जाती हैं, या ये ब्लैक वायर अक्सर खुद ब खुद भी उतर जाती हैं। ये जो आपको 3 नज़र आ रही हैं, ये जो लंबी पिन होती है ये सेंटर पर भी होती है, साइड पर भी होती है।